بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میرے محترم بھائیو اور دوستو اس وقت ساری دنیا ایک جنگ کا میدان ہے جنگ چل رہی ہے ہر جگہ ایک جنگ ہے ایک معرکہ ہے ایک بڑی زبردست قسم کی لڑائی ہے آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کون سی لڑائی کون سی جنگ شکر ہے پاکستان کے حالات تو ایسے نہیں ہیں لیکن نہیں ایک جنگ ہے جو ہر گھر میں چل رہی ہے ہر علاقے میں چل رہی ہے ہر انسان کے ساتھ چل رہی ہے ہر ماحول میں چل رہی ہے ہر ملک میں چل رہی ہے اور وہ جنگ بم اور میزائل والی نہیں وہ جنگ نظریاتی جنگ ہے نظریاتی جنگ چل رہی ہے نظریاتی جنگ چل رہی ہے اور یہ جنگ ہر جگہ ہے ہر گھر میں ہر علاقے میں ہر ملک میں وہ نظریاتی جنگ یہ ہے کہ ایک نظریے کے علم برداروں کا کہنا ہے کہ اگر دنیا بنانی ہے تو آپ کو مغرب کی غلامی کرنا پڑے گی آپ کو مغرب کے علوم اور فنون کو سیکھنا پڑے گا ہاں جنت بنانی ہے تو بے شک نماز بھی پڑھ لو قرآن بھی پڑھ لو لیکن دنیا بنانی ہے تو آپ کو مغرب کا غلام بننا پڑے گا یورپ کا غلام بننا پڑے گا ان کے علوم اور فنون پہ زندگیاں کھپانا پڑیں گی یہ ایک نظریہ ہے جس نظریے کو آج کا سارا مغرب اور ان کا ایجنٹ ہمارا میڈیا اور ہمارے سیاستدان اور ہمارے لبرل اور ہمارے جدید تعلیم یافتہ اور ہمارا سارا دنیا دار طبقہ اس نظریے کا ڈھنڈورا پیٹ رہا ہے اور اس نظریے کا علم بردار ہے اور اسی کی اشاعت ہے اسی کا احیاء ہے یہی سمجھایا جا رہا ہے یہ جو ہمارے چھوٹے چھوٹے پھولوں جیسے بچے ہیں ان کا برین واش کیا جا رہا ہے اور ان کو یہ سمجھایا جا رہا ہے چھوڑو قرآن کو پرانے زمانے کی عربی زبان کی کتاب ہے تمہاری زبان اردو اور پڑھ رہے ہو عربی کتنے پاگل ہو پڑھو وہ زبان جس زبان کو پڑھ کر تمہیں اچھے اعلیٰ عہدے ملیں اور تمہیں کرسی ملے اور تمہیں ڈگری ملے یہ ایک نظریہ ہے جو ساری دنیا میں پھیلایا جا رہا ہے چلایا جا رہا ہے اور لوگ اس کو قبول کر رہے ہیں اور دھڑا دھڑ کروڑوں کی تعداد میں بڑے بھی اس کو قبول کر رہے ہیں مرد بھی اس کو قبول کر رہے ہیں عورتیں بھی اس کو قبول کر رہی ہیں چھوٹے چھوٹے بچے بھی اس کو قبول کر رہے ہیں ایک عمومی طور پر یہ ذہن بن گیا ہے کہ دنیا میں ترقی کرنے کے لیے دنیا میں ترقی یافتہ بننے کے لیے ہمیں امریکہ کی غلامی اختیار کرنا پڑے گی ہمیں کفر کے پیچھے چلنا پڑے گا ہمیں مغرب کے اشارے پہ چلنا پڑے گا ہم ان کے محتاج ہیں اس دنیا میں ترقی یافتہ ہونے میں اور ایک نظریہ اور ہے جس نظریے کے ساتھ اس نظریے کی جنگ ہے وہ نظریہ یہ ہے کہ ہمارا قرآن ہمیں کافی ہے
ये नज़रिया है। इस्लाम काफ़ी है, क़ुरान काफ़ी है, अल्लाह के नबी के उलूम काफ़ी हैं, नबी का नमूना काफ़ी है, नबी का तरीक़ा काफ़ी है, नबी की सुन्नत काफ़ी है, नबी का लाया हुआ दीन काफ़ी है। अल्लाह ताला क़ुरान पाक में इस नज़रिए की ताईद में अल्लाह ताला क़ुरान पाक में फ़रमाते हैं, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ये आयत नौ ज़िलहज्जा योम अरफा, अरफात के मैदान में नौ ज़िलहज्जा असर की नमाज के बाद हमारे नबी पे उतारी गई। और इस आयत की शान हम अजम क्या जाने, हमारे नबी से हज़रत उमर से यहूदियों के एक आलिम ने कहा, उमर आपको नहीं पता कि ये आयत कितनी अजीम व शान है, इस आयत में इस उम्मत के लिए कितनी बड़ी बिशारत है, अगर ये आयत हम पे उतरती ना तो हम उस दिन को ईद का दिन बना देते। अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, आज मैंने तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, इसकी सिफात को भी मुकम्मल कर दिया, इसके अज्जा को भी मुकम्मल कर दिया, और मेरी जो सबसे बड़ी नेमत है उसको तुम पर पूरा कर दिया। वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, और इस नेमत को मैंने तुम्हारे लिए पसंद किया है, ये मैंने तुम्हें तुम्हारे लिए पसंद किया है। ये आयत बता रही है कि दीन में कोई नक्स नहीं है जिसको अमेरिका पूरा करेगा, दीन में कोई कसर नहीं है जिसको यूरोप पूरा करेगा, और जिसको ये लिबरल कौम पूरा करेगी। हमारा दीन कामिल है, मुकम्मल है, हमारा दीन ज़ामिन है दुनिया में भी इज़्ज़तों का, आखरत में भी इज़्ज़तों का, दुनिया की भी कामयाबियों का, आखरत की भी कामयाबियों का, दुनिया के मसाइल का हल भी हमारा दीन बताता है और आखरत के मसाइल का हल भी हमारा दीन बताता है। जलजला आ जाए आपकी सारी टेक्नोलॉजियाँ फेल हो जाती हैं, आपके सारे ये जदीद तालीम याफ्ता बेचारे हक्के बक्के मुंह बना के देखते हैं, इनके पास उसका कोई हल नहीं है। लेकिन अल्लाह ने हमें ऐसा दीन दिया, अगर उसके उसूल व ज़वाबित को अपनाया जाए, अल्लाह जलजलों को रोक देता है, अल्लाह सैलाबों को रोक देता है, अल्लाह आंधियों को रोक देता है, अल्लाह महंगाइयां ख़त्म कर देता है, अल्लाह गुरबतें ख़त्म कर देता है, अल्लाह दिल की बेसकूनी को ख़त्म कर देता है, दिलों में सुकून दे देता है, दिलों में चैन दे देता है। आप मगरब चले जाएं, यूरोप चले जाएं, सबसे ज़्यादा जहां सड़कें अच्छी, जहां घर अच्छे, जहां हर किस्म की सहूलतें मौजूद हैं, कोई बेरोज़गार नहीं है, जो बेरोज़गार है उसको बैठे बैठाए घर में हुकूमत की तरफ से वज़ाइफ मिलते हैं, और आज़ादी राय के नाम पर उनको अय्याशियां करने की इजाज़त, उनको अल्लाह के बारे में बकवास करने की इजाज़त, उनको अल्लाह के नबी के बारे में बकवास करने की इजाज़त। ऐसी अजीम, ऐसी आलीशान गाड़ियां, आलीशान घर, आलीशान सवारियां, आलीशान सड़कें, दुनिया की हर नेमत जिसको आज का इंसान कामयाबी समझता है वो उनके पास मौजूद है। लेकिन आप पूछिए, आप जाके पढ़िए उनकी तारीख को कि सबसे ज़्यादा खुदकुशियां करने वाले लोग वही हैं, सबसे ज़्यादा खुदकुशी का रेशो वहाँ है। क्यों भाई, दुनिया तो सारी आपके पास मौजूद है, आप तो बड़े तरक्की याफ्ता हैं, तो आपको तो और जीना चाहिए, कोई ऐसा तरक्की का फार्मूला ले आते कि आप मौत से बच जाते, आप मौत से बच जाते, आप बीमारियों से बच जाते, आप दुखों से बच जाते, आप गमों से बच जाते, प्यारों की जुदाइयों से बच जाते, और आप बुढ़ापे से बच जाते, और आप मर जाने से बच जाते। आपकी तरक्कियां क्या तरक्कियां हुई, क्या मौत से ही नहीं बच सकते? आपकी तरक्कियां क्या तरक्कियां हुई कि आप बीमारियों से ही नहीं बच सकते? आपकी तरक्कियां क्या तरक्कियां हुई कि आप बुढ़ापे से ही नहीं बच सकते? ये सारी की सारी तरक्कियां धरी की धरी हैं अल्लाह के निज़ाम के सामने, अल्लाह का निज़ाम अटल। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल इन्नल अम्र कुल्लहु लिल्लाह, ए मेरे नबी इनसे कहो अल्लाह की चलती है। सब बताओ किसकी चलती है? अल्लाह की चलती है। लिल्लाहिल अम्र मिन क़ब्ल व मिन बाद, अल्लाह ताला फरमाते हैं पहले भी मेरा हुक्म चलता था,
आज भी मेरा हुक्म चल रहा है, आइंदा भी मेरा हुक्म चल रहा है। लहू मा फिस समावात वमा फिल अर्द वमा बैनहुमा वमा तहत सरा व इन तजहर बिल कौल फइन्नहु यअलमु सिर्र व अख्फा। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु लहुल अस्माउल हुस्ना। अल्लाह ताला फरमाते हैं ज़मीन में जो कुछ है वो भी मेरा है, आसमानों में जो कुछ है वो भी मेरा है, आसमानों से ऊपर जो कुछ है वो भी मेरा है, ज़मीन से नीचे जो कुछ है वो भी मेरा है, अर्श भी मेरा, फर्श भी मेरा, मशरक भी मेरा, मगरब भी मेरा, शिमाल भी मेरा, जनूब भी मेरा। और वो अल्लाह इतना इतना ज़बरदस्त इख्तियारात वाला है कि ज़र्रा ज़र्रा उसके कंट्रोल में है, और समंदर की मौजें भी उसके कंट्रोल में हैं। सारी दुनिया का कुफ्र मिलकर, सारी दुनिया का कुफ्र मिलकर समंदर की मौजों को रोक नहीं सकता। समंदर की मौजों को अगर वो बिफर जाएं, अगर वो पागल हो जाएं, अगर वो शहरों में घुस जाएं, सारी दुनिया का कुफ्र बावजूद अपनी टेक्नोलॉजियों के इन बिफरी हुई मौजों को रोक नहीं सकता, इन बिफरी हुई मौजों को रोक नहीं सकता। हम तो पानी की मार भी नहीं हैं, अल्लाह आंधियां भेज दे ये आंधियों को रोक नहीं सकते, अल्लाह जलजले भेज दे ये जलजले को रोक नहीं सकते, अल्लाह इनका पेशाब बंद कर दे ये पेशाब नहीं निकाल सकते, अल्लाह इनका पाखाना बंद कर दे ये पाखाना नहीं निकाल सकते। अल्लाह इतना ताकतवर, उसके मुकाबले में सारी दुनिया की ताकतों की एक मच्छर की सी भी हैसियत नहीं है। एक ये नज़रिया है, एक वो नज़रिया है। वो नज़रिया तो बच्चों का खेल सा लग रहा है, जैसे बच्चे अपनी छोटी छोटी चीज़ों पे नाज करते हैं ना, मेरी गाड़ी अच्छी, मेरा हवाई जहाज़ अच्छा, और मेरी मोटरसाइकिल अच्छी, और जो छोटा सा मिट्टी का घरौंदा बनाया है कहता मेरा घर अच्छा, वो कहता मेरा घर अच्छा। यूं छोटी छोटी चीज़ों पे नाज करना और छोटी छोटी चीज़ों पर गुरूर में मुब्तला होना, भाइयों ये तो बच्चों के काम है, ये तो बच्चों के काम है। सबसे बड़ा ताकतवर वो जिसके साथ अल्लाह है। सबसे बड़ा ताकतवर बताओ कौन है, जिसके साथ कौन है? अल्लाह जिसके साथ है, अल्लाह जिसके साथ है वो कमज़ोर नहीं है, वो दुनिया का सबसे ज़्यादा ताकतवर इंसान है। फिरौन खुदाई का दावेदार, फिरौन लाओ लश्कर वाला, फिरौन सल्तनत वाला और तख्त वाला और लाओ लश्कर वाला, ताकत वाला, गुरूर तकब्बुर वाला, लाखों की उसकी फ़ौज है। आपके पाकिस्तान की फ़ौज कितनी है, हमें कितनी फ़ौज है, कितनी फ़ौज है? 10 लाख। और फिरौन की फ़ौज थी 16 लाख। 16 लाख फिरौन की फ़ौज है, फिरौन की फ़ौज है। और ताकतवर ऐसा कि 80,000 उसने बच्चे माओं की गोदों से छीन के, माओं की गोदों से छीन के ज़बह कर दिए। न कोई जुलूस निकला, न कोई धरना हुआ, न कोई लॉन्ग मार्च हुआ, न कोई जुलूस निकला, न कोई जलसा हुआ, न कोई हड़ताल हुई, न कोई सड़कें बंद हुई, कुछ नहीं हुआ। किसी को मजाल न थी कि फिरौन के खिलाफ आवाज़ उठा सके, फिरौन के खिलाफ जबान खोल सके, फिरौन के खिलाफ उठ सके और नारा लगा सके। इतना ताकतवर आदमी यहाँ तक के गुरूर में आके वो ऐसी बात कह बैठा कि आज तक कोई मुतकब्बिर इतना बड़ा बोल न बोल सका। कहने लगा अना रब्बुकुमुल अला, सबसे बड़ा रब मैं हूँ, सबसे बड़ा रब मैं हूँ। अल्लाह ताला कहते हैं उसने बोला बहुत बड़ा, चुनाचे फअखदहुल्लाहु नकालल आखिरति वल उला इन फी ज़ालिका लइबरतन लिमन यख्शा। अल्लाह पाक ने उसको पकड़ा, ऐसा जलील कर दिया उसके मगरूर, उसकी मगरूरी की वजह से, उसके बड़े बोल की वजह से, कि क़यामत तक के आने वाले इंसानों के लिए वो इबरत का निशान बन गया। और उसकी हलाकत का बायस कौन बना? उसकी हलाकत का बायस फिरौन से बड़ा बादशाह नहीं बना, फिरौन से बड़े लाओ लश्कर वाला नहीं बना, फिरौन से बड़ी टेक्नोलॉजी वाला नहीं बना, एक गुदड़ी पोश मूसा बन गया। एक गुदड़ी पोश मूसा उस कौम में से थे बनी इसराइल, उस कौम में से थे जो कौम इसकी ग़ुलाम बनी हुई थी, जिसके बच्चों को ज़बह करता था, उनके मर्दों को भी कत्ल करता था, उनकी औरतों को उसने बांदियाँ बना रखा था, नौकरानियाँ और लोंडियाँ बना रखा था। उस कौम का एक गरीब मिस्कीन बच्चा जवान होकर अल्लाह की मदद उसके शामिल हाल हुई।
अल्लाह की मदद उसके शामिल हाल हुई। उन्होंने आके दावत दी, उसे समझाया, और यही गुदड़ी पोश मूसा, गरीब मिस्कीन बनी इसराइल का एक फ़र्द मूसा, इतने बड़े ताकतवर फिरौन की हलाकत का बायस बन गया। पता चल गया कि लाओ लश्कर ताकत नहीं है, सल्तनत ताकत नहीं है, और हुकूमत ताकत नहीं है, और तख्त ताकत नहीं है, बल्कि ताकत अल्लाह का साथ होना है, अल्लाह का साथ होना है। अल्लाह जिसके साथ है वो ताकतवर है, अल्लाह जिसके साथ नहीं है वो कमज़ोर है, वो ज़ईफ़ है, वो नातवां है, उसमें कोई ताकत नहीं, उसमें कोई खूबी नहीं। अल्लाह जिसके साथ है, चाहे उसके घर में कमाने के लिए कुछ न हो, उसके घर में खाने के लिए कुछ न हो, वो दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर इंसान है। हमारे नबी मक्का मुअज़्ज़मा से निकले और जा रहे हैं मदीने की तरफ, तो आप आके गारे सोर में आपने पनाह पकड़ी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक आपके साथ हैं, अबू बकर सिद्दीक आपके साथ हैं। जब सुबह हुई तो मक्के में खलबली मच गई, मक्के में हलचल मच गई, कहने लगे मोहम्मद कहाँ निकल गए, ये तो जहाँ जाएंगे अपना दीन फैलाएंगे, हाय हमारे दीन को नुकसान हो जाएगा, चलो निकलो ढूंढें मोहम्मद को। चुनाचे उन्होंने एक पेरी जो पाँव के निशान देखकर पहचानते हैं कि कहाँ जाने वाला कहाँ गया है, उसको साथ लिया और ढूंढते अल्लाह की शान देखिए, वो गारे सोर पे आके खड़े हो गए, उस गार के पास आके खड़े हो गए जिस गार के अंदर हमारे आका भी तशरीफ़ फरमाए हैं, सिद्दीक अकबर भी तशरीफ़ फरमाए हैं। जब वो आके वहाँ खड़े हो गए और आके आपस में बातें करने लगे, यहाँ तक तो आए थे, आगे कहाँ गए, ये आपस में बातें कर रहे हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक हमारे नबी से कहने लगे, लौ अन्न अहदहुम नज़र तहत क़दमैही लअफ़सरना, या रसूल अल्लाह ये तो बिल्कुल सर पे आके खड़े हो गए, अगर ज़रा झुक कर इन्होंने अंदर भी झांक लिया तो ये तो पकड़ लेंगे, फिर क्या होगा, आपकी तकलीफ़ तो मुझसे देखी ना जाएगी। अबर इस्लाम ने फरमाया, माँ दन्नुक या अबा बकरिन बिस्नैन अल्लाह सालिसुहुमा, अबू बकर डर नहीं, हम दो नहीं हैं, हमारे साथ तीसरा अल्लाह भी है। हमारे साथ तीसरा कौन है, मोहब्बत से लो ना नाम, हमारे साथ तीसरा कौन है, अल्लाह। कौन है हमारे साथ तीसरा, अल्लाह हमारे साथ है, और अल्लाह जिसके साथ हो वो थोड़ा नहीं है, वो बहुत है। अल्लाह जिसके साथ है वो कमज़ोर नहीं है, वो बड़ा ताकतवर है। मेरे भाई और दोस्तों, ये दो नज़रिए हैं जिनकी जंग चल रही है। हमारी नौजवान नस्ल को गलत नज़रिए की तरफ लेकर जाया जा रहा है, हमारे बूढ़ों को, जवानों को, औरतों को, मर्दों को गलत नज़रिए की तरफ लेके जाया जा रहा है। इसलिए हमारी नौजवान नस्ल इन मस्जिद के इमामों का मजाक उड़ाती है, इन दाढ़ी वालों का मजाक उड़ाती है, इन पगड़ी वालों का मजाक उड़ाती है, इन कुरान पढ़ने वाले छोटे छोटे मासूम बच्चों को हकारत की निगाहों से देखती है और कहते हैं इनके माँ बाप बड़े जालिम हैं, बच्चों की ज़िंदगियां कहाँ बर्बाद कर रहे हैं। अरे किसी बड़े स्कूल में पढ़ाते तो ये बच्चा बड़े होके कोई बड़ा अफसर बनता और तुम्हारे लिए अच्छी ज़िंदगी बनाता। मेरे भाइयों, ये एक जंग चल रही है, ये एक जंग चल रही है, और ये जहन साजी की जा रही है, और हमारे मुसलमान दुनिया की रंगीनियों और दुनिया की लशपश और दुनिया की अय्याशी और दुनिया के साजो सामान और दुनिया के रंग बरंगी सामान को देख के हमारे मुसलमान भी लट्टू हो रहे हैं। वो भी कह रहे हैं, हाँ भाई बात तो बिल्कुल ठीक है, जिन्होंने बच्चों को मौलवी बनाया वो तो ख़ुद भी बर्बाद हुए, बच्चे भी बर्बाद हुए, जिन्होंने बच्चों को लिखा पढ़ा के बड़ा अफसर बनाया, कोई कमिश्नर बन गया, कोई डिप्टी कमिश्नर बन गया, कोई मुख्तियार कार बन गया, कोई पुलिस का SHO और DSP और SP बन गया, और कोई सियासत में जाके MP और MNA बन गया। इन्होंने कमाया, इन बेचारों ने तो ख़ुद भी गंवाया और अपनी नस्लों को भी गंवाया। ये एक नज़रिया चल रहा है जिसको हम सब धड़ाधड़ कबूल किए चले जा रहे हैं, हालांकि ये नजरिया इंसान को कुफर तक ले जाने वाला है, ये नजरिया कुफर तक ले जाने वाला है, ये कुफर तक ले जाने वाला है, ये इर्तदाद तक ले जाने वाला है। जो इस नज़रिए के साथ चल रहा है, जो इस नज़रिए के साथ चल रहा है, अगर इस नज़रिए पे पक्का हो गया और आगे चलकर हालात ने करवट बदली, हालात बदल गए और यूं कहा गया कि कुर्सी देंगे लेकिन इस्लाम से हाथ धोने पड़ेंगे, इस्लाम से इनकार करना पड़ेगा, अल्लाह से इनकार करना पड़ेगा, खुदा की कसम, अल्लाह की कसम, ये सब इस नज़रिए के हामिल लोग जो आज
पैसों के पीछे ऐसे लट्टू हुए कि बच्चों को अफसर तो बनाया लेकिन नाजरा कुरान भी नहीं पढ़ाया, बच्चों को अफसर तो बनाया लेकिन तजवीज़ से नाजरा कुरान भी नहीं पढ़ाया। ये अगर ऐसे हालात बन गए कि इस्लाम का सौदा करना पड़ा और इस्लाम के एवज़ में शोहरत मिले और इस्लाम के एवज़ में कुर्सी मिले और इस्लाम के एवज़ में उहदा मिले और इस्लाम के एवज़ में दौलत मिले और इस्लाम के एवज़ में हुकूमत मिले, तो भाइयों ये सब खतरे में हैं। डर है, ख़तरा है कि ये इस्लाम को छोड़कर उहदे को न सीने से लगा लें, इस्लाम और कलमे को छोड़कर ये कुर्सियों को न सीने से लगा लें, ये इस्लाम को छोड़कर कुरान को छोड़कर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन छोड़कर कहीं कहीं कुफ्र को न सीने से लगा लें। इसलिए इसलिए मैं और आप हक और बातिल में तमीज़ करने की कोशिश करें, सही और गलत को पहचानने की कोशिश करें। ये एक छोटा सा तबका है जो आज भी इतने मादी दौर में भी कुरान को सीने से लगाए हुए है, कुरान को सीने से लगाए हुए। आप एक प्राइमरी टीचर की तनख्वाह सुनेंगे ना तो 50, 60, 70, 80 लाख तक जा रही है, और ये बेचारे मदरसों में पढ़ने वाले इनकी तनख्वाहों का पूछेंगे 6,000, 8,000, 10,000। दिल पे हाथ रख के बताओ, क्या आज के ज़माने में 6,000 में घर चलते हैं? क्या आज के ज़माने में 8,000 में घर चलते हैं? क्या आज के ज़माने में 10,000 में घर चलते हैं? इनको दुआएं दें, इन उलमा को, इन कुर्रा को, इन मस्जिद के इमामों को, इन मस्जिदों के मुअज्जिनों को, इन दाढ़ी टोपी वालों को, इन तबलीग वालों को, इन मदरसे के उलमा को, इनको दुआएं दें जिन्होंने अपनी ज़िंदगियां आपकी नस्लों को इर्तिदाद से बचाने के लिए वक्फ कर रखी हैं। इनकी मेहनतों से कुरान ज़िंदा है, इनकी मेहनतों से ये मदारिस ज़िंदा हैं, इनकी मेहनतों से ये इस्लाम की शमा रोशन है। इस्लाम तो रोशन रहेगा, इस्लाम तो गालिब रहेगा, तारीख़ बताएगी कि इस्लाम की शमा को बुझाने के लिए कितने बड़े बड़े ताकतवर लोगों ने कितने ज़ोर लगाए, कितनी ज़ोरदार फूंकें मारी, लेकिन फूंकों से ये चराग बुझाया न जाएगा। ये वो चराग नहीं है जो बातिल की फूंकों से बुझ जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बे अफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून। ज़माने के हालात को देख के तो डर लगता है कि कहीं इस्लाम मिट ही न जाए, कहीं ये मदारिस ढा ही न दिए जाएं, कहीं ये ड्राइंग वाले सारे सूली न चढ़ा दिए जाएं। ज़माने के तेवर तो ऐसे ही बताते हैं, बातिल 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 का हम पे गुस्सा और बातिल के चेलों का हम पे गुस्सा, तो यही बता रहा है कि शायद आगे चलकर हम डाली वाले सूली चढ़ जाएं, शायद हम पगड़ियों वाले सूली चढ़ जाएं, शायद इन मदारिस को ढा दिया जाए, शायद इन कुरानों को बंद कर दिया जाए, जला दिया जाए। हालात तो कुछ अचानक ऐसे बन जाते हैं, लेकिन कुरान पाक की ये आयत हमें थपकी दे देती है, हमें तसल्ली दे देती है, हमें हौसला दे देती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बेअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून। ये सारी दुनिया के नाफरमान और काफिर जोर लगा रहे हैं कि अल्लाह के नूर को बुझाएं, और अल्लाह ने फैसला कर रखा है कि उसका नूर जल के रहेगा, उसका नूर, सब बताओ, उसका नूर जल के रहेगा। वलो करे हल काफिरून, काफिरों को चाहे कितना ही बुरा लगे, अल्लाह को उनकी परवाह नहीं है, अल्लाह अपने दीन को गालिब करके रहेगा। हमारा ज़माना बहुत बड़ा आजमाइश का ज़माना है कि जिसमें दीन और दुनिया में तमीज़ करना और इन दोनों नज़रियों में से सही नज़रिए का इंतखाब करना ये आसान नहीं है, ये बहुत बड़ा मुश्किल काम है। दुनिया की महब्बत दिल में आ गई है, दुनिया से महब्बत हो गई है, अल्लाह पे तवक्कुल रहा नहीं है, अल्लाह पे यकीन रहा नहीं है, अल्लाह से ताल्लुक़ रहा नहीं है। जब अल्लाह से ताल्लुक़ होता था
हम अल्लाह से मांगा करते थे, अल्लाह हमें दे दिया करते थे, अल्लाह हमारी ज़रूरतें पूरी करते थे, अल्लाह हमारे मसाइल को हल करते थे। अब गुनाह कर कर के अल्लाह से हम ताल्लुक़ तोड़ बैठे, दुनिया से इतनी मोहब्बत हो गई है, दुनिया से इतनी मोहब्बत हो गई है कि हम अल्लाह ताला के बड़े से बड़े अहकाम को भी दुनिया के लिए कुर्बान करने को आसान समझते हैं। आप देखें कितने मुसलमान हैं, कितने मुसलमान हैं सारी दुनिया में, और नमाजियों का हिसाब लगाएं तो 5% मुश्किल से नमाजी हैं, 10% मुश्किल से नमाजी हैं। हालांकि नमाज तो सबसे बड़ा हुक्म है ना, नमाज तो सबसे बड़ा हुक्म है, नमाज तो सबसे बड़ा हुक्म है। हमारे नबी का इरशाद है, अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का बीच वाला सुतून है, नमाज दीन का बीच वाला सुतून है। मन अकामहा फ़कद अकामद्दीन वमन तरकहा फ़कद हदमद्दीन। हमारे नबी ने फरमाया जिसने नमाज को कायम किया उसने दीन की इमारत को कायम किया, और जिसने नमाज को छोड़ा उसने दीन की सारी इमारत को ढा दिया। कितने मुसलमान नमाज नहीं पढ़ते, क्यों भाई? कहते हैं दुकान पर फुर्सत नहीं मिलती, सारा दिन रश लगा रहता है, मैं तो दफ्तर में जाता हूँ मुझे टाइम ही नहीं मिलता, दिल ही नहीं करता, तबीयत ही नहीं चलती, हिम्मत ही नहीं होती, उठा ही नहीं जाता। इतने लुच्चर लुच्चर बहाने और इतने अजीब व गरीब बहाने हम नमाज के लिए बनाते हैं। इमाम हुसैन, इमाम हुसैन, इमाम हुसैन सबको रज़ी अल्लाह अन्हु, इमाम हुसैन नबी के नवासे हैं ना, हमारे नबी के नवासे हैं, हमारे नबी के सबसे प्यारे हैं। अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन सर्रहु अयंदुर इला रजुल मिन अहलिल जन्नती फलियंदुर इला हुसैन। जो ज़मीन पे चलता जन्नती देखना चाहता हो मेरे हुसैन को देख ले, मेरे हुसैन को देख ले। अब हजरत हुसैन को सीने से लगाते थे और अल्लाह से दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अहिब्बु हुसैनन फअहिब्बहु व अहबिब मन अहब्बहु। एला मुझे हुसैन से बड़ा प्यार है, एला आप भी हुसैन से प्यार करें, जो हुसैन से प्यार करे उससे भी आप प्यार करें। इतने हमारे नबी के महबूब हैं। और आप फरमाते हैं सैयदा शबाब अहलिल जन्नति अल हसन वल हुसैन। जन्नत में जितने जवान जाएंगे ना, जितने लोग 40 साल या उससे कम उम्र में मरते हैं और वो नेक बनकर मरते हैं और वो जन्नत में जाएंगे, इन सब के सरदार इमाम हसन और हुसैन होंगे। इन सब के सरदार जन्नत में इमाम हसन और हुसैन होंगे। इतना ऊंचा मकाम, लेकिन कर्बला में हैं और लहू लहा हैं और थके हुए हैं और चिकना और जिस्म चिकना चूर हो रहा है और अपनी औलाद कटती देख रहे हैं, अपने साथियों को ज़बह होता देख रहे हैं। लेकिन जूं ही सूरज एकदम ढला और जुहर की नमाज का वक्त शुरू हुआ, इमाम हुसैन फरमाने लगे बाकी सब काम बाद में, पहले नमाज पढ़ेंगे, बाकी सब काम बाद में, पहले नमाज पढ़ेंगे। ये नहीं फरमाने लगे पहले तो इनसे निमट लो नमाज पढ़ते रहेंगे, सारी ज़िंदगी पढ़िए पढ़ते रहेंगे, ये नहीं कहा। पहले नमाज बाकी सब बात। चुनाचे तलवारें चलती रहीं, तीर बरसते रहे, नेज़े बरसते रहे, इमाम हुसैन ने सारी दुनिया को नमाज पढ़ के एक पैगाम दिया कि नमाज की माफ़ी नहीं है, नमाज की छुट्टी नहीं है। जब करबला में नमाज की छुट्टी नहीं है तो दोस्तों हमें कैसे छुट्टी मिल जाएगी? इसलिए जो दुनिया नमाज पढ़ने से माने है उस दुनिया को दफा करें। वो दुनिया हमें नहीं चाहिए, वो गाहक हमें नहीं चाहिए, वो कारोबार हमें नहीं चाहिए, वो दफ्तर हमें नहीं चाहिए, वो मुलाजमत हमें नहीं चाहिए, वो माल हमें नहीं चाहिए, वो पैसा हमें नहीं चाहिए, वो इज्जत शोहरत हमें नहीं चाहिए। जो नमाज से माने है, जो नमाज में रुकावट है, हमें अल्लाह चाहिए, अल्लाह का नबी चाहिए, जन्नत चाहिए, आखरत चाहिए, दुनिया और आखरत की आफियत चाहिए, और वो मिलेगी अल्लाह और उसके नबी की मानने से। तो पांचों नमाज़ें आप सारे भाई पढ़ने की नियत करें, पढ़ेंगे इंशाल्लाह। कौन कौन पांचों नमाज़ें जमात से पढ़ेंगे? ये हैदराबाद वाले फजर में भी उठा करो, बड़े शहरों वाले फजर में नहीं उठते, इसलिए कि रात को देर तक जागते रहते। एक हमारे दीनदार साथी के घर जाना हुआ, रात के दस बज रहे थे, सर्दी का मौसम था, सर्दी के मौसम में रात के 10 ज़्यादा ताखीर है, 7:30 बजे नमाज हो रही है,
नमाज के भी 2.5 घंटे के बाद उनके घर जाना हुआ तो खाना खिलाने के लिए वो रोटी होटल से ले आए। मैंने कहा आप होटल से क्यों रात रोटी लाए, घर की खिलाओ, घर की खिलाओ ना। कहने लगे हमारे घर में तो खाना रात को 12 बजे के बाद होता है। दीनदार घरों का हाल है, रात को सोते नहीं हैं, सुबह को उठते नहीं हैं। एक नमाज जिसकी कजा हो गई, हमारे नबी का इरशाद है मन फातत सलातुन फका अन्नमा वतिर अहलुहु व मालुहु, जिसकी एक नमाज कजा हो गई उसका गोया सब कुछ लुट गया, बीवी बच्चे माल दौलत घर बार सब कुछ जिसका लुट गया हो, जितना उसका नुकसान हुआ उतना एक नमाज कजा करने वाले का नुकसान हुआ। नमाजें पढ़ें, कभी न छोड़ें, नमाज की अहमियत को समझें, नमाज की अहमियत को समझें, खुद भी पढ़ें, अपने बच्चों को नमाजी बनाएं, अपनी औरतों को नमाजी बनाएं, अपने महल्ले को नमाजी बनाएं, ऐसी मेहनत करें आपके इस पूरे इलाके में कोई बेनमाजी न रहे, आपके पूरे इलाके में कोई बेनमाजी न रहे, अपने इलाकों में नमाज का माहौल बनाएं, नमाज का माहौल बनाएं, इत्तेबाए सुन्नत का माहौल बनाएं, दीन पे चलने का माहौल बनाएं, दीनदारों की कदरदानी का माहौल बनाएं, दीनदारों की कदरदानी का माहौल बनाएं। जो दीनदार हैं जिनको दीन की निस्बत है उनका अदब करें, एहतराम करें। हमारे नबी ने उन मुसलमानों को, उन मुसलमानों को जो उलमा का मजाक उड़ाते हैं उनको अपनी उम्मत से खारिज करार दिया है। जो उलमा का मजाक उड़ाते हैं ना, जो उलमा का मजाक उड़ाते हैं, भाई सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं, सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं। सोशल मीडिया का ज़माना है, सारा मजमा सोशल मीडिया में मुब्तला है, हमारी सारी नस्ल बड़े मोबाइल में मुब्तला हो गई है। इसलिए इसलिए जो उधर से सुन रहे हैं वो आगे कर रहे हैं, जो उधर से सुन रहे हैं उसको आगे वायरल कर रहे हैं, जो उधर से सुन रहे हैं उसको आगे ग्रुप में शेयर कर रहे हैं। मेरे भाइयों, उलमा का कभी मजाक ना उड़ाना, कभी उलमा को हल्की निगाहों से न देखना, कभी उलमा के लिए हल्के बोल न बोलना, वरना हुजूर ने ऐसे मुसलमानों को अपनी उम्मत से खारिज कर दिया है, खारिज कर दिया है। इमाम रब्बानी हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे जो उलमा के बारे में ज़बान दराजियाँ करते हैं, उलमा की तहकीर और तजलील करते हैं, उनकी कब्रों को खोल के देखो, उनके चेहरों को किबले से फिरा हुआ पाओगे। कभी इन उलमा की नाकदरी नहीं करना, और किसी के नेक या बद होने का, किसी के नेक या बद होने के लिए कसौटी क्या है, कसोली कसौटी फेसबुक नहीं है, यूट्यूब नहीं है, टिकटॉक नहीं है, किसी के नेक या बद होने का की कसौटी कुरान है, हदीस है, उस ज़माने के अहलुल्ला हैं। भाई समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? किसी के अच्छा और बुरा होने का फ़ैसला कहाँ से करेंगे? कुरान हदीस उस ज़माने के अहलुल्ला। सोशल मीडिया से फैसले नहीं होते, फेसबुक फैसला नहीं करेगा, गूगल फैसला नहीं करेगा कौन अच्छा है कौन बुरा है, कुरान फैसला करेगा, अल्लाह के नबी की अहादीस फैसला करेंगी, उस ज़माने के अहलुल्ला फैसला करेंगे कि कौन अच्छा है कौन बुरा है, कौन हक पर है कौन ना हक पर है। इसलिए हमेशा इन उलमा, इन दीनदारों, इन तबलीग वालों, इन दाढ़ी वालों, इन टोपी पगड़ी वालों को अच्छी निगाहों से देखें, अच्छी निगाहों से देखें। हमने तो अपने बुज़ुर्गों को देखा है, अपने बुज़ुर्गों को देखा है, अपने बुज़ुर्गों को देखा है कि जब उनकी गाड़ी के पास से गधा गुजरता था तो वो अपनी गाड़ी की स्पीड कम कर देते थे इस अदब में कि मेरे नबी की सवारी जा रही है। मेरे नबी की सवारी जा रही है। गधे का एहतराम, घोड़े का एहतराम, ऊँटनी का एहतराम क्यों? मेरे आका की सवारी जा रही है। मेरे आका आपकी टोयोटा में थोड़ी बैठे हैं, ना आपकी मर्सिडीज़ में बैठे हैं, ना आपकी लैंड क्रूज़र में बैठे हैं। मेरे आका ने गधे पे सवारी की है, ऊँटनी पे सवारी की है, खच्चर पे सवारी की है, घोड़े पे सवारी की है। ये हमारे आका की सवारियां हैं, लिहाजा ये सब जानवर हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। इसलिए इन उलमा को इसलिए कदर की निगाहों से देखें,
इनके सीने में मेरे रब का कलाम है, इनके सीने में मेरे महबूब की अहादीस हैं, इनके चेहरे पे आका की सुन्नत है। अच्छाइयाँ सब में होती हैं, बुराइयाँ भी सब में होती हैं, कमियों से कोई पाक नहीं है, कोई भी दूध का धुला हुआ नहीं है, कमियाँ कोताहियाँ हर एक के अंदर होती हैं, लेकिन जिसके पास आका का की सुन्नत है, जिसके सर पे आका की सुन्नत है, और जो हमेशा अल्लाह का नाम लेता है, अल्लाह के नबी का नाम लेता है, जिसकी जिसके साथ नबी की निस्बत जुड़ी हुई है, उसका एहतराम करें। हमारे नबी के नालेन का नक्श अगर किसी को मिल जाए, नक्श नालेन नहीं, नालेन की तस्वीर, नक्श कहते हैं तस्वीर को, नालेन की तस्वीर मिल जाए तो ज़मीन पे गिरा हुआ कोई बर्दाश्त कर लेता है भाई? ज़मीन पे गिरा हुआ कोई बर्दाश्त कर लेगा? वो कर लेगा, चाहे बरेलवी हो, चाहे देवबंदी हो, चाहे अहले हदीस हो, कोई भी हो, गिरा हुआ बर्दाश्त नहीं करेगा, उसे चूम के उठाएगा और किसी ऊपर इज्जत से रखेगा। नबी के नालेन की तस्वीर की बेहुरमती हम बर्दाश्त नहीं करते। हम कितने नादान और ना समझ हैं कि हम नबी से नस्बत रखने वाले अहलुल्लाह की तहकीर करते रहते हैं, तजलील करते रहते हैं, उनके खिलाफ पोस्टें शाया करते रहते हैं और उसको आगे शेयर करते रहते हैं। इसलिए इस बात का दिल में यकीन रखें, इस बात का दिल में यकीन रखें कि हमारी दुनिया और आखरत की कामयाबी सिर्फ अल्लाह और उसके नबी की मानने में है, क़ुरान के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने में है। और क़ुरान और हदीस आपको तजारत से नहीं रोकेंगे, मुलाजमत से नहीं रोकेंगे, डॉक्टर इंजीनियर बनने से नहीं रोकेंगे, साइंसदान बनने से नहीं रोकेंगे, लेकिन इन सब चीज़ों में लगते हुए आप अल्लाह को तो न छोड़ें, अल्लाह के नबी को तो न छोड़ें, कुरान को तो न छोड़ें। ये सारे भाई अज़म करें, अपने घरों में हाफिज़ कुरान पैदा करेंगे। कौन कौन अपने बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाएगा? हाफिज़ कुरान बनने के लिए आपको अपने बच्चे को डॉक्टरी से निकालना नहीं पड़ेगा, इंजीनियरिंग से निकालना नहीं पड़ेगा। आप इंजीनियर भी बनाएं, डॉक्टर भी बनाएं, अपने बच्चे को हाफिज़ भी बनाएं। हाफिज़ बनने में 2 साल लगते हैं, प्राइमरी पढ़ाएं उसके बाद हिफ्ज़ कराएं, मिडिल पढ़ाएं उसके बाद हिफ्ज़ कराएं, प्राइमरी पढ़ाएं उसके बाद हिफ्ज़ कराएं, 2 साल हिफ्ज़ करा के गर्दान करवा के फिर उसको बेशक इंजीनियर भी बनाएं, डॉक्टर भी बनाएं। अब तो आपके चीफ ऑफ आर्मी भी हाफिज़ कुरान है। हाफिज़ बनाएं, एक हाफिज़ क़यामत के दिन अल्लाह उसे बुलाएगा और कहेगा, मेरे बंदे तेरे सीने में मेरा कलाम है, तू जा जहन्नमियों की सफ़ों में जाके देख, अगर तेरे रिश्तेदार खड़े हुए हों तो उनमें से 10 निकाल के ले आ, तेरे कहने पे उन्हें जन्नत दे दूँगा, तेरे कहने पर, तेरा कहा लौटाया नहीं जाएगा, तेरा कहा रद्द नहीं किया जाएगा। चुनाचे वो हाफिज़ कुरान जहन्नमियों की सफ़ों में ढूँढेगा, जहाँ कहीं इसको रिश्तेदार मिलेगा, चचा मिल जाएगा, ताया मिल जाएगा, बाप मिल जाएगा, माँ मिल जाएगी, भाई मिल जाएगा, बहनें मिल जाएंगी, भतीजे भांजे मिल जाएंगे, चचाजाद खालाजाद फूफीजाद मामूजाद मिल जाएंगे, कोई भी रिश्तेदार मिलेंगे तो उनको हाथ से पकड़ के अल्लाह के दरबार में पेश करेगा। अलमियाँ ये हैं जो जहन्नमियों की सफ़ों में खड़े हैं, इजाज़त दें मैं इनको अपने साथ जन्नत में लेके जाऊँ। अल्लाह फरमाएंगे, तू हाफिज़ है, तेरा कहा लौटाया नहीं जाएगा, जा तू भी जा, इनको भी जन्नत में ले जा। ये कितना बड़ा एज़ाज़ है हाफिज़ कुरान के लिए, और कितना बड़ा एज़ाज़ है उन लोगों के लिए जिनके घरों में कई कई हुफ्फाज़ हैं, कुतुबुल अक्ताब, शेखुल हदीस, मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब नवरल्ला उमर कदू फरमाते हैं, कितना खुश नसीब है वो जो ख़ुद भी हाफिज़, उसका वालिद हाफिज़, उसकी वालिदा हाफिज़ा, उसकी बहनें हाफिज़, उसके भाई हाफिज़, उसके चचा हाफिज़, उसके ताया हाफिज़, उसके भतीजे भांजे हाफिज़, सारा ख़ानदान जिसका हाफिज़ है वो कितना खुश नसीब है। नीचे हाशिए में लिखा हुआ है, इससे मुराद खुद शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब हैं कि वो ख़ुद भी हाफिज़ हैं, इनके अब्बू भी हाफिज़, इनकी अम्मी भी हाफिज़, इनके चचा भी हाफिज़, इनके ताया भी हाफिज़, इनके दादा भी हाफिज़, इनकी दादी भी हाफिज़। इसलिए अपने घरों में हुफ्फाज़ तैयार करें, हुफ्फाज़ तैयार करें, हुफ्फाज़ तैयार करें। जैसे हम बच्चों को अच्छा पढ़ाते लिखाते हैं, अफसर बनाने की कोशिश करते हैं, ताकि चलो हम तो मज़दूरी कर करके बूढ़े हो गए, ये चलो अच्छी नौकरी करेंगे तो ज़रा कुछ खाएंगे, हमें भी खिलाएंगे, ख़ुद भी पलेंगे, हमें भी पालेंगे। इसी तरह हुफ्फाज़ बनाएं, क़यामत के दिन हमें काम आएंगे। तो अपने घरों में कौन कौन हाफिज़ पैदा करेगा? अपने घरों में हाफिज़ बनाएंगे ना, अल्लाह ताला हम सब के बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाए।
عالم ربانی بنائے، دین کے دائی بنائے۔ یہ بچے بھی خوش نصیب ہیں، یہ بچے بھی خوش نصیب ہیں، ان کے ماں باپ بھی خوش نصیب ہیں جن کی آج دستار بندی ہوئی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے بچوں کو قرآن کا عاشق بنائے، قرآن پہ عامل بنائے، قرآن کا مبلغ اور دائی بنائے، اور ساری دنیا میں قرآن کے پھیلنے کا باعث بنائے۔ اور آخری گزارش یہ ہے کہ آپ سارے بھائی قرآن پڑھنے کے لیے روزانہ ٹائم نکالا کریں۔ ہمارے معاشرے سے قرآن سے رغبت کم ہوتی جا رہی ہے۔ پہلے لوگ دکان پہ نہیں جاتے تھے قرآن پڑھے بغیر، ملازمت پہ نہیں جاتے تھے قرآن پڑھے بغیر، عورتیں کچن میں نہیں جاتی تھیں قرآن پڑھے بغیر، توے اور آٹے میں بعد میں ہاتھ ڈالتی تھیں، پہلے وہ قرآن پڑھتی تھیں۔ صبح سویرے گھروں میں قرآن کا ماحول ہوتا تھا، جھوم جھوم کے عورتیں پڑھ رہی ہوتی تھیں، قرآن غلافوں میں لپٹے ہوتے تھے، غلافوں میں۔ اب تو لوگوں نے قرآن کو غلافوں میں بھی لپیٹنا چھوڑ دیا ہے، بے دلی ہے، بے رغبتی ہے۔ اس لیے قرآن بھی ایسے ہی رکھے ہوئے ہیں جیسے فضائل اعمال رکھی ہوئی ہے، قرآن بھی ایسے رکھے ہوئے ہیں جیسے تبلیغ والوں کا تشکیل کا رجسٹر رکھا ہوا ہے، قرآن بھی ایسے رکھا ہوا ہے جیسے کوئی اخبار اور کوئی ڈائجسٹ رکھا ہوا ہے، قرآن بھی ایسے رکھے ہوئے ہیں، ٹیڑھے میڑھے میلے کچیلے ایسے رکھے ہوئے ہیں، پھٹے اور پھٹے ہوئے پھٹ رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے۔ پہلے لوگ قرآن کا ادب کرتے تھے، انہیں اچھے لحافوں میں لپیٹتے تھے، جب قرآن اٹھاتے تھے اسے چومتے تھے، سینے سے لگاتے تھے اور سینے سے لگا کے اللہ سے دعائیں کرتے تھے، ادب سے کھولتے تھے اور دونوں ہاتھوں پہ باہوں پہ پھیلا کے ادب احترام سے روزانہ مرد عورتیں بچے سارے قرآن پڑھتے تھے۔ اب یہ گھروں کا ماحول ہی ختم ہو گیا، رات کو دیر تک جاگتے رہتے ہیں، موبائل شیطان نے ایک کھلونا دے دیا ہے جس کے ساتھ بچے بھی کھیل رہے ہیں، بڑے بھی کھیل رہے ہیں، بوڑھے بھی کھیل رہے ہیں۔ کتنا کم وقت شیطان نے ہمارے ساتھ کھیل کھیلا کہ پہلے تو بچے کھیلتے تھے اب تو بوڑھے بھی کھیل رہے ہیں۔ ایسی عجیب انفرادیت آ گئی ہے، چار آدمی بیٹھے ہو نا، چار آدمی بیٹھے ہوں تو آپس میں بیٹھ کے بات چیت نہیں کرتے، وہ اپنے گروپ چیک کر رہا ہوتا ہے، یہ اپنے گروپ چیک کر رہا ہوتا ہے، وہ اپنے گروپ چیک کر رہا ہوتا ہے، وہ اپنے گروپ چیک کر رہا ہوتا ہے، بات بھی کرتے ہیں تو نگاہ اسکرین پر ہوتی ہے اور بات بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ بے اعتدالی ہے، یہ شیطان ہمارے ساتھ کھیل رہا ہے، یہ شیطان کھیل رہا ہے۔ اس میں اعتدال پہ آئیں، اعتدال پہ آئیں۔ کال سننے اور کرنے کے لیے موبائل رکھیں، اور جتنے فضول گروپس میں آپ ایڈ ہیں ان سب سے لیفٹ ہو جائیں۔ جو بظاہر دین کے نام پہ بھی گروپ بنے ہوئے ہیں، اگر اس میں ٹائم ضائع ہوتا ہے اور روزانہ 50-50 پوسٹیں، 25-25 پوسٹیں آتی ہیں، لیفٹ ہو جاؤ۔ 25 پوسٹوں کو پڑھنے کے لیے آپ کو کتنے منٹ چاہیے، کتنا ٹائم برباد ہوگا؟ علم کیا واٹس ایپ سے سیکھا جاتا ہے، کیا گروپ سے سیکھا جاتا ہے؟ علم تو علماء کے پاس جا کے سیکھا جاتا ہے۔ اپنی زندگی برباد نہ کریں، اپنی زندگی کو ضائع نہ کریں، قرآن کو ٹائم دیں۔ دن کی ابتدا قرآن کی تلاوت سے کریں، رات کو جلدی سوئیں، صبح کو جلدی اٹھیں، عشاء کے بعد۔ آپ سارے گھروں میں سونے کا ماحول بناؤ نا یار، بتیاں بجھا دو، اندھیرا کر دو تاکہ سونے کا ماحول بن جائے۔ اپنے بچوں کو کھانا مغرب کے بعد کھلا دیا کرو، عشاء کے بعد بتیاں بجھا دیا کرو، جلدی سو جایا کرو۔ کتنی نیند نہیں آتی بھائی، آپ 12 بجے سوتے رہیں، 12 بجے تک دوپہر کو سوتے رہیں تو بتاؤ کہاں نیند آئے گی؟ ایک دن آپ فجر کے بعد مت سوئیں، عشاء تک جاگتے رہیں، دیکھیں آپ نیند سے گرتے ہیں کہ نہیں گرتے ہیں، آپ کو تکیے کی بھی حاجت نہیں رہے گی۔ جلدی سوئیں، جلدی اٹھیں۔ ہمارے نبی کو جلدی سونا پسند تھا، دیر تک جاگنا ہمارے نبی کو ناپسند تھا۔ رات کو جلدی سوئیں، صبح کو جلدی اٹھ جائیں، اور فجر پڑھیں، اللہ توفیق دے تو تہجد پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا ومما رزقناہم ینفقون۔ پتہ نہیں یہ آیتیں کہاں ہیں، صرف صحیفوں میں ہیں، صرف قرآنوں میں ہیں۔ ان آیتوں پہ عمل کرنے والے ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتے، پکے نمازی بھی نماز ہی کے وقت اٹھتے ہیں، تہجد کی توفیق نہیں ہوتی، حالانکہ ہمارے نبی نے ساری زندگی تہجد پڑھی ہے، تہجد پڑھی ہے۔ رات کے آخری پہر میں
रात के आखिरी पहर में, रात के आखिरी ढाई तीन घंटे में हमारे नबी का इरशाद है, अल्लाह पहले आसमान पे तशरीफ़ लाते हैं और आवाज़ लगाते हैं, हल मिन दाइन फअस्तजीब लहू, कोई है दुआएं करने वाला, मैं उसकी दुआएं कबूल कर लूँ। लोग कहते हैं कोई ऐसा वजीफ़ा बताओ कि जिससे बे औलाद को औलाद हो जाए, बेरोज़गार को रोज़गार मिल जाए, और जिन्नात और जादू से नजात मिल जाए, नज़र बद दूर हो जाए, ये मसला और वो मसला हल हो जाए, बीवी मेहरबान हो जाए, खाविंद मेहरबान हो जाए, कोई वजीफ़ा बताओ। हम कहते हैं आधी रात को उठ के आँखों से आंसू बहा के अल्लाह को दुखड़े सुनाओ, देखो अल्लाह मसले हल करता है कि नहीं करता। तहज्जुद पढ़ें, तहज्जुद पढ़ें, वरना कम अज़ कम फजर में तो उठ ही जाएँ, फजर के बाद सारा घर कुरान ले कर बैठा हो, झूम झूम के कुरान पढ़ रहा हो, खुदाए पाक की कसम अल्लाह आपके घरों को रहमतों बरकतों का गहवारा बना देगा। तो अपने घरों में सुबह सवेरे कुरान पाक की तिलावत का माहौल कौन कौन बनाएगा? बनाएंगे ना। और ये कैसे बनेगा? बयान तो हुआ यहाँ, वहाँ तो नहीं हुआ, कैसे बनेगा? उसके लिए फ़ज़ाइल आमाल की किताब ले लें, अपने घरों में 10-15 मिनट रोज़ाना उसमें से तालीम किया करें। फ़ज़ाइल आमाल रोज़ाना 15-20 मिनट भी बच्चों को पढ़ के सुनाएंगे, आहिस्ता आहिस्ता उनमें शौक़ पैदा होगा कि हम भी नमाज़ें पढ़ें, हम भी ज़िक्र करें, तिलावत करें, अल्लाह को राज़ी करें। करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको दीन पर चलने और दीन को समझने और दीन को फैलाने की तौफीक अता फरमाए।